السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. سب سے پہلے ہر طرح کی حمد و ثنا تعریف و توصیف عظمت اور بزرگی کبریائی اور بڑائی اللہ رب العزت کے لائق اور زیبا ہیں جس کی نعمتیں بے شمار ہیں جس کے احسانات انگنت ہیں جس نے ہم کو پیدا کیا اس زمین پر ہم کو بسایا ساری کائنات اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے بنائی ہے اور ہم کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے اور اس عبادت کا طریقہ بتانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی ہمارے پاس بھیجے اپنے رسولوں کو مبعوث کیا ان پر اپنی کتابیں نازل کیں سب سے آخر میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنا کر کے بھیجا اور ان پر اپنی کتاب ہدایت قرآن مجید نازل فرمائی اور آپ پر اپنی شریعت اور اپنے دین کی تکمیل فرمائی. الحمدللہ ہم اس مجلس میں جمع ہو کر کے اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی اسی کتاب قرآن مجید کی آیتوں کو سمجھنے اور ان میں غور و فکر کرنے تدبر کر کے ان کے معنی کی گہرائیوں تک پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں اور ہمارا یہ مقصد ہوتا ہے کہ اللہ کے اس کلام کے ذریعے سے اپنی روحوں کو پاک صاف کریں اپنے نفس کا تزکیہ کریں اپنے اخلاق کردار کو بلند کریں اللہ تعالیٰ کی محبت اور رضا حاصل کریں. ان قرآنی مجلسوں کا مقصد ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کی خوشنودی اور اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنا. اللہ رب العالمین کی رضا ہی بندے کی زندگی کا سب سے بڑا مقصد ہوتا ہے اور یہ بہت ضروری ہے کہ جب بھی ہم قرآن کی مجلس میں یا کسی بھی دینی مجلس میں یا کسی بھی دینی کام میں شروعات کریں یا مسلسل ہم کام کر رہے ہوں تو اپنی نیتوں کی تجدید کرتے رہیں کہ ان دینی کاموں کا مقصد چاہے وہ علمی کام ہو چاہے عملی سطح کے کام ہو ہر دینی کام کا مقصد اللہ کو خوش کرنا اللہ کی رضا حاصل کرنا ہے. تو یہ جو ہماری قرآن کی تفصیلی کلاسز ہوتی ہیں ان کا بھی واحد مقصد اللہ تعالیٰ کی رضامندی کا حصول ہی ہونا چاہیے اور اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے کے لیے یہ بہت اہم کام ہے جو ہم کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے دین کا علم حاصل کریں اللہ کے کلام کا علم حاصل کریں اللہ تعالیٰ کی اتاری ہوئی آیات میں غور و فکر کریں. اس کا مقصد اولاً اپنے رب کو خوش کرنا ہے اور ان آیتوں کو پڑھ کر کے اپنے ایمان کی اپنے عمل کی اصلاح کرنی ہے اور اس کے بعد ان آیتوں کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ کے بندوں کو اللہ تعالیٰ کی دین کی طرف بلانا ہے. سورہ بقرہ کی تفسیر کا سلسلہ ہمارا چل رہا تھا, 20 آیتیں ہماری سورۃ البقرہ کی مکمل ہو چکی ہیں اور یہ 21 اور 22 آیت ہے جس کے معنی اور جس کے گہرائیوں میں انشاءاللہ تعالیٰ آج ہم اتریں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن مجید سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ اس مجلس کو ہمارے لیے قیامت میں درجات کی بلندی کا ہماری نیکیوں کے پڑھنے میں وزن کا باعث بنائے. اللہ تعالیٰ قرآن مجید پر عمل کرنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے, اس کو اپنی دعوت کی بنیاد بنانے کی توفیق عطا فرمائے. اب تک کی گفتگو چل رہی تھی انسانوں کے تین الگ الگ طبقات کے بارے میں. اللہ تعالیٰ نے سورۃ البقرہ کے شروع میں بتایا کہ قرآن مجید کتاب ہدایت ہے لیکن اس کے ہدایت کے حاصل کرنے کے لیے ایک لازمی چیز ضروری ہے کہ انسان کے پاس تقویٰ ہو. پھر اللہ تعالیٰ نے پہلی قسم ان لوگوں کی بیان کی جو قرآن کی ہدایت سے فائدہ اٹھاتے ہیں دنیا میں, وہ اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے راستے کے مطابق چلتے ہیں اور پھر اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ آخرت میں اللہ رب العالمین ان کو اپنی جنت میں داخل کرے گا. پہلی قسم کے لوگ ایمان والے, ان کے بارے میں کچھ باتیں بتائی گئیں. دوسری قسم کے کفار, ان کے بارے میں کچھ باتیں بتائی گئیں. پھر بہت ڈیٹیل کے ساتھ منافقین کا ذکر کیا گیا, ان کے کردار کے اور جو حد و خال ہوتے ہیں ان کو واضح کیا گیا.
अब यहाँ से अल्लाह ताला एक तरह से नए मौजू का आगाज कर रहे हैं। पहले हम दोनों आयतों की का एक सलीस सा तर्जुमा देख लेते हैं, फिर इंशाल्लाह ताला हम आयत की गहराई में उतर के उस चीजों को समझने की कोशिश करेंगे। या अय्युहन नास, ए लोगों, या अय्युहन नास उबुदू रब्बकुम, ए लोगों इबादत करो, पहले अम्र है इबादत करो, किसकी इबादत करो, रब्बकुम अपने रब की, ए लोगों इबादत करो अपने रब की, कौन रब, अल्लज़ी खलक़कुम, वो जिसने तुमको पैदा किया, वल्लदीना मिन क़ब्लिकुम, और तुमसे पहले जो लोग थे उनको भी पैदा किया, लअल्लकुम तक़ून, शायद कि तुम तक़वे वाले हो जाओ, तक़वा इख्तियार कर लो, अल्लज़ी वो रब, जअल लकुमुल अर्ज़ फिराशन, जिसने बनाया, जअल लकुम तुम्हारे लिए, अल अर्ज़ ज़मीन को, जिसने बनाया तुम्हारे लिए ज़मीन को बिछौना, वस्समा बिनाअन, और आसमान को छत बिना, व अनज़ल मिनस समाई माअन, और आसमान से तुम्हारे लिए पानी नाज़िल किया, व अखरज बिही मिनस समावाती रिज़्क़न लकुम, तो उसने उतारा उससे, व अखरज बिही मिनस समराती, उसके जरिए से निकाला तुम्हारे लिए समरात, रिज़्क़न लकुम तुम्हारे रिज़्क़ के तौर पे, फला तजअलू लिल्लाहि अंदादा, तो अल्लाह ताला का किसी को अल्लाह ताला के बराबर ना करो, व अंतुम तालमून, और इस हालत में कि तुम जानते हो। तो ये दो आयतें हैं, सबसे पहली बात की ये, या अय्युहन नास, इन दो आयत, इसके बाद अल्लाह ताला ने कुरान मजीद का जिक्र किया है। सबसे पहले हम निदा को देखते हैं, या अय्युहन नास, इसको निदा कहते हैं, या का लफ्ज ए ओ, जिसके लिए हम उर्दू में ए या ओ का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, या अय्युहा। कुरान मजीद में आमतौर पर दो तरह की निदात होती है, या अय्युहल्लज़ीना आमनु और या अय्युहन नास। तो ये पहली निदा है कुरान मजीद की, या अय्युहन नास, ए लोगों, अल्लाह ताला ने सारे इंसानों को खिताब करते हुए फरमाया ए लोगों, सारे इंसानों को इसमें खिताब किया गया है। कुरान मजीद में निदा क्यों आती है, या हम अपनी जबानों में निदा क्यों हमारे होती है, हम किसी को पुकारते क्यों हैं? देखिए, अगर बात डायरेक्ट यहाँ से शुरू कर दी जाती, उबुदु रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, तो भी बात हो सकती थी, भाई अल्लाह ताला फरमाते अपने रब की इबादत करो जिसने तुमको पैदा किया और तुमसे पहले के लोगों को पैदा किया, शायद कि तुम मुत्तकी हो जाओ, यहाँ से भी बात शुरू हो सकती थी। पर अल्लाह ताला ने निदा लगाई, आवाज लगाई, अल्लाह ताला ने पुकार लगाई, अल्लाह ताला ने बुलाया। तो बुलाने का मकसद क्या होता है, खासतौर पर ये कि गुफ्तगू एक मौजू पे चल रही थी, सिलसिले कलाम चल रहा था, सिलसिले कलाम के बीच में बात करते हुए अल्लाह ताला ने बंदों को मुखातब किया, यानी एक गुफ्तगू का, आप कुरान मजीद पढ़ते जा रहे हैं और तवज्जो आपकी कुरान ही की तरफ है, और उस सिलसिले कलाम में अचानक आपको पुकारा जा रहा है, या अय्युहन नास, ए लोगो, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो। ये जो निदा होती है ना, इस निदा का मकसद होता है लोगों की तवज्जो अपनी तरफ मबजूल करना, लोगों का अटेंशन हासिल करना। हम जब किसी को पुकारते हैं तो पुकारने का मकसद क्या होता है कि जरा कोई ताकीद वाली बात होने वाली है, कोई बहुत अहम बात कही जाने वाली है। तो डायरेक्ट अगर मैं बात कर दूं तो मुमकिन है कि आप सुन ना पाए, तो मैं तमहीद के तौर पे पहले आपकी तवज्जो अपनी जानिब खींचता हूँ, आपका अटेंशन हासिल करना चाहता हूँ, आपकी तवज्जो हासिल करना चाहता हूँ, तो मैं पहले आपको पुकारता हूँ। बात चल रही है, ऐसा नहीं कि मैंने आगाज किया है बात का, बात पहले से चल रही थी, लेकिन अब जो मैं बात कहने जा रहा हूं, मैं चाहता हूं कि जरा सा और बातों की बनिस्बत आप ज्यादा तवज्जो से सुने, इसकी तरफ ज्यादा ध्यान दें, आपका अटेंशन इस तरफ ज्यादा होना चाहिए, तो उसके लिए मैं आपको पुकारता हूं। जैसे मैं बात कर रहा हूँ, बात करते करते मैं कहूँ कोई मेरा मुखातब है, मान लीजिए उसका नाम अब्दुल्ला है, तो मैं कहता हूँ बात करते करते कि ए अब्दुल्ला, अब ये मैं वो अगर उसको मैं ए अब्दुल्ला नहीं भी कहता तो भी तो वो मेरी बात सुन ही रहा है, गुफ्तगू मेरी चल ही रही थी, वो मेरी बात सुन ही रहा है। लेकिन जब मैं उसको पुकारता हूं तो पुकारना क्या होता है, जरा सा मुझको ज्यादा तवज्जो चाहिए, मुझको ज्यादा अटेंशन चाहिए, ये कोई बहुत अहम बात है जो मैं करने जा रहा हूँ। तो सिलसिले कलाम के बीच में मैं उसको खिताब करके, क्योंकि देखिए जो या युन्नास या लदीना मनु, इस तरह की जो निदा आती है, निदा मतलब होता है पुकारना, तो इस तरह की जो निदा जो आती है वो ऐसा नहीं कि सिर्फ आगाज ही में शुरू में आती है, कलाम चल रहा होता है, गुफ्तगू का सिलसिला चल रहा है, उस सिलसिले के दरमियान में ही कहीं अल्लाह ताला पुकार लेता है या अय्युहल्लज़ीना आमनू। जैसे सूरह हुजरात में आप देखें सबसे ज्यादा निदात, मेरे ख्याल से कम सूरतों के अंदर सूरह निदा में बहुत निदात आई, तकरीबन 5 निदा 2 ही सफा के अंदर आ गई है सूरह हुजरात में। तो वो क्या होता है, बात चल रही है, बात चलते चलते अब एक अहम बात हो गई, एक अहम बात मैं करने जा रहा हूँ,
ऐसा आगाज में सिर्फ या अल्लज़ीना आमनू या अय्युहन नस नहीं आता है। अब ये भी हमारे पास कोई प्रूफ नहीं है कि ये आयतें जो है वो अलग से नाजिल हुई थी। एक मुनाफिकीन से गुफ्तगू का सिलसिला चल ही रहा था कि मुनाफिकीन ऐसे होते हैं और ऐसे होते हैं, फिर अचानक जो है वो खिताब करो अल्लाह ताला ने आपकी तरफ कर दिया। अब तक के बस मुनाफिकीन की बात हो रही थी, अचानक आपसे मुखातब होना अल्लाह शुरू हुआ। इसको इल्तिफात कहते हैं। मैं इससे पहले भी बता चुका हूँ सूरह फातिहा में कि गुफ्तगू में एक मौजू कहीं और चल रहा होता है, फिर अचानक आप से खिताब, जैसे हम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन और रहमान रहीम मालिक यौमिद्दीन, सारे जो सिगे थे वो गैब के थे। हम अल्लाह ताला को खिताब करके अल्हम्दुलिल्लाह नहीं पढ़ रहे थे कि अल्लाह ताला तेरे लिए सारी तारीफें, नहीं, हम अल्हम्दुलिल्लाह सारी तारीफ अल्लाह के लिए है, वो रहमान है वो रहीम है, सारी बात जो है वो गैब के सिगे से कर रहे थे, गायब का सिगा। फिर अचानक इय्याका नाबुदू इय्याका नस्तईन में कन्वर्जन हो जाता है, इल्तिफात जिसको कहते हैं। मैं इससे पहले इल्तिफात की बहस बलागी नुक्ते नजर से आप लोगों के सामने रख चुका हूँ कि अचानक फिर बंदा अल्लाह से खिताब करता है, इय्याका नाबुदू, अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद तलब करते हैं, तो इसको इल्तिफात कहते हैं। इल्तिफात से भी क्या होता है, सेगा चेंज होने से अचानक क्या होता है, हमारा जहन फौरन मुड़ जाता है, यानी एक चेंजिंग जो है ना वो क्या करती है, हमारे जहन को मबजूल करती है। चीजें एक जैसी हो तो क्या होता है, जहन बाज मरतबा इतना यूज टू हो जाता है कि वो तवज्जो उसकी कमजोर होती है। तो जैसे ही इल्तिफात होता है, सेगा तब्दील होता है, वैसे क्या होता है, फौरन इंसान का जहन मबजूल हो जाता है। तो एक तो ये इल्तिफात हुआ है, यहाँ सेगा तब्दील हो गया। अब तक के मुनाफिकीन का जिक्र हो रहा था गायब के सिरे से कि मुनाफिकीन ऐसे होते हैं, ऐसे होते हैं, ऐसे होते हैं, फिर डायरेक्ट अल्लाह ने हमसे खिताब किया, या अय्युहन नास, ए लोगो। इल्तिफात हो गया, सेगा तब्दील हो गया। इल्तिफात का मतलब होता है मुड़ना, तो एक जो है मुड़ाव आ गया कि बात करते करते, मुनाफिकीन की बात करते करते अब अचानक अल्लाह ने आपसे खिताब कर लिया। और फिर वो जो इल्तिफात भी हुआ उसमें भी क्या है, बाकायदा अल्लाह ताला ने पुकारा, या अय्युहन नास, ए लोगो। तो जो निदा होती है ना, इस निदा के पीछे एक ये बात होती है कि अब तवज्जो से सुनो, काम की बात होने जा रही है, कोई बहुत अहम बात होने, मतलब कुरान मजीद तो पूरी जो है वो तवज्जो से ही सुनना है, लेकिन जाहिर सी बात है कि अहकाम के, चीजों के लेवल्स होते हैं, मरातिब होते हैं, तो ये कोई बड़ी अहम बात हो रही है, इसके लिए खास तौर पर अल्लाह ताला ने तुम्हारी तवज्जो तलब की है। तो सुभान अल्लाह, आप यही सोचे ना कि ये हमारे लिए कितने बड़े शर्फ की बात है कि हमारा रब हमको पुकार रहा है। यानी निदा जो है ना एक ऐसी चीज है, या युन्नास या लदीना आमनू, जैसे ही अल्फाज बंदे के कानों में पड़े उसके कान खड़े हो जाने चाहिए, उसके बिल्कुल रोंगटे खड़े हो जाने चाहिए कि ये फिर किसने पुकारा है भाई, ये कोई आम सी शख्सियत नहीं है जिसने हमको पुकारा है, ये खालिक कायनात है जिसने हमको पुकार लिया। तो हमारे लिए तो बड़ी शर्फ की बात है ना कि कायनात का खालिक उसने हमको इस लायक समझा कि हमको पुकार रहा है, हमको बुला रहा है, हमारी तवज्जो उसने मांग ली है, हमारा इल्तिफात वो मांग रहा है, वो हमको कुछ बताना चाहता है, वो हमको कुछ सुनाना चाहता है, वो किसी चीज का हुक्म देना चाहता है, वो किसी चीज से रोकना चाहता है, वो कोई हिदायत करना चाहता है, वो किसी चीज की तरफ रहनुमाई करना चाहता है, वो हमसे कुछ चाह रहा है। अल्लाह हमसे कुछ चाहता है, यही हमारे लिए बड़ी शर्फ की बात है। अल्लाह ने हमसे खिताब कर लिया, यही हमारे लिए बहुत शर्फ की बात है। अल्लाह ताला ने हमको पुकार लिया, यही हमारे लिए बहुत शर्फ की बात है। तो अल्लाह ताला ने वो, इसको समझिए, ये बड़ी जबरदस्त बात है कि अल्लाह ताला, यानी हमारे, हम इंसानों के लिए इससे बड़ी और क्या बात हो सकती है कि कायनात का खालिक हमको पुकार रहा है। आप कभी इंडिविजुअली सोचे ना कि अगर अल्लाह ताला मुझको मेरा नाम लेकर के पुकार ले, हाँ, ऐ फला, ऐ सरफराज फैजी, तो कितनी बड़ी बात हो जाएगी। भाई दुनिया में कोई बड़ा इंसान अगर किसी मजलिस में आपको खिताब कर ले, सुनो यहाँ, तो हमारे लिए, हमको कितने बड़े आदमी ने हमको याद किया, हमको किसी चीज से करने का हुक्म दिया है, हमको रोका है, तो हमारे लिए कितनी बड़ी बात हो जाती है। कायनात का खालिक हमको पुकार रहे हैं, या अय्युहन नास, ए लोगो, ए इंसानों, कितनी सारी मखलूकात है दुनिया के अंदर, कैसी कैसी मखलूकात है दुनिया के अंदर, सबको छोड़ करके हमको अल्लाह ताला के मुखातब होने का शर्फ हासिल हो रहा है। ये छोटी बात नहीं है, इसके ये इतनी बड़ी बात है ना, इस बात की गहराई को समझना जरूरी है ये, क्योंकि पहली निदा है ना, तो इसलिए मैं जरा सा इसकी तरफ ज्यादा चाहता हूँ कि आप तवज्जो मकबूल करें कि ये पहली मरतबा हो रहा है ना कुरान मजीद में। हमने सूरह फातिहा पढ़ा, फिर सूरह बकरा तकरीबन दो रुकात मुकम्मल कर लिए, अब ये पहली बार ऐसा हो रहा है कि अल्लाह ताला हमको पुकार रहा है, और फिर ये सेगे बार बार आएंगे, या अय्युहन आमनू भी बार बार आएगा, या अय्युहन नास भी बार बार आएगा। तो इस लफ्ज की गहराई को समझिए, कुरान पूरा का पूरा इंसान ही से खिताब है, पूरे कुरान मजीद में मुखातब इंसान ही को बनाया गया है। इसके बावजूद कहीं कहीं किसी किसी आयत में खास तौर पे कहा जाता है, ए लोगों, ए ईमान वालों। तो यानी पूरे कुरान में वो मकामात बहुत अहम है जहां पे हमको पुकारा जा रहा है।
अलामा इकबाल रहमतुल्लाह के बारे में गालिबन मैंने कहीं पे सुना है कि एक मरतबा वो कुरान पढ़ रहे थे बैठ करके, तो उनके वालिद ने कहा कि सुनो मुझे तुमसे एक बात करनी है। तो उन्होंने कहा फरमाइए। तो कहा लेकिन अभी नहीं, मैं कभी और तुमसे कहूँगा, कभी और बात करूंगा। चले गए वो। फिर कभी वो बैठ के कुरान पढ़ रहे थे, फिर उनके वालिद गुजरे। मैंने सुना ही वाकया, कोई मेरे पास हवाला नहीं है, लेकिन वो जो बात है मुस्तफ़ा वो बहुत अहम है। तो फिर वो गुजर के कहीं से किसी दिन और कुरान पढ़ रहे थे, तो फिर वहां से गुजरे। फिर उन्होंने कहा या लदीना, ये जो है वालिद ने कहा कि मुझको तुमसे कुछ बात करनी है। तो अल्लाह में अकबर ने कहा फरमाइए। तो कहा अभी नहीं, फिर कभी इंशाल्लाह। यानी वो शौक बेदार कर रहे हैं कि एक तड़प, एक जस्तुजू उनके दिल में पैदा हो। फिर तीसरी मरतबा कहीं वो कुरान पढ़ रहे थे बैठ करके, तो उन्होंने कहा देखो मैं बहुत दिनों से एक बात तुमसे करना चाहता हूँ, अब मैं कर लेता हूँ वो बात जो मैं करना चाहता हूँ, कि कुरान मजीद जब तुम पढ़ो तो कहीं पर अगर या अय्युहन नास के अल्फाज आए या अय्युहल लदीना आमनु के अल्फाज आए, तो तुम ये समझा करो कि अल्लाह ताला कह रहा है ए इकबाल, ए इकबाल ऐसा करो। क्योंकि जाहिर सी बात है कि उमूमी खिताब है, तो उसका फर्क तो तुम भी हो। जब एक आम बात होती है, एक जनरल बात होती है, तो हर स्पेसिफिक आदमी भी उस जनरल खिताब में शामिल होता है। तो जब कहीं या अय्युहन नास पढ़ो या अय्युहल लदीना आमनु पढ़ो, ठीक है सारे इंसानों को खिताब किया गया, पर उस सारे इंसानों का एक हिस्सा तुम भी तो हो, तो तर्जमा उसका यू करो, तर्जमा उसका यू समझो कि अल्लाह ताला ने तुमसे खिताब किया है, ए इकबाल, ए अब्दुल्ला, ए अब्दुर्रहमान, ए बिनते फलां, ए सरफराज फैजी, ये करो। फिर तुमको समझ में आएगा कि हम, ये तो बहुत बड़ी बात हो गई ना कि कायनात का खालिक, उसने मुझे किसी चीज के करने का हुक्म दे दिया, मुझे किसी चीज से रोक दिया, अब ये कितनी बड़ी मेरी जिम्मेदारी हो गई, ये हुक्म कितना अहम हो गया, ये जो बात आई वो कितनी अहम हो गई। तो ये निदा है, इसकी हसासियत को समझना चाहिए कि ये बहुत, कोई बहुत अहम चीज है ना, कि कायनात का खालिक गुफ्तगू करते करते अचानक जो है वो हमको खिताब कर लेता है, हमारी तवज्जो अपनी तरफ चाह रहा है, हमारी तवज्जो, हमारा अटेंशन चाहता है, हमारी तवज्जो चाहता है। फिर अच्छा, हम में से हर किसी को या अय्युहल्लज़ीना आमनु या अय्युहन नास का तर्जमा तो पता ही होगा, अल्हम्दुलिल्लाह बेशतर लोग हैं स्टूडेंट नॉलेज है। ये कैसे हो सकता है कि एक ईमान वाला बंदा या अय्युहल्लज़ीना आमनु पढ़े और उसके दिल में ये तड़प पैदा ना हो कि इसके बाद जो अल्लाह ताला ने कहा है उसका मतलब क्या है। यानी आप अपना हिसाब करें, एहतिसाब करें, मैं अपना एहतिसाब करूं कि कुरान मजीद पढ़ते हुए हम तिलावत करें, तर्जुमा हमारे पास नहीं और हमने पढ़ा या अय्युहल्लज़ीना आमनु, ए लोगों जो ईमान लाए, उसके बाद हम आगे पढ़ते हुए गुजर गए, हमने उसका तर्जमा नहीं देखा और दिल में तड़प भी पैदा नहीं हुई कि आखिर अल्लाह ने हमको खिताब करने के बाद हमसे कहा क्या है, तो ये तो बहुत अफसोस की बात होगी। नहीं समझ रहे आप? यानी जैसे अल्लाह ताला ने कहा या अय्युहल्लज़ीना आमनु, अब ये तो हम कुरान मजीद पढ़ते हुए जब या अय्युहल्लज़ीना आमनु से गुजरते हैं तो हमको तर्जमा तो उसका पता होता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनु का क्या तर्जमा है। तो या अय्युहल्लज़ीना आमनु हमने पढ़ लिया, अब जाहिर सी बात है इसके बाद अल्लाह ताला ने कुछ बताया होगा, किसी चीज का हुक्म दिया होगा, किसी चीज से रोका होगा। अगर हमने वो पढ़ लिया उसके बाद कि अल्लाह ताला ने या लदीना आमनु, उसके बाद हमने पढ़ा, अब हमको तर्जमा तो आता नहीं, तो हम ऐसे पढ़ के गुजर गए, तो कैसे आपके दिल में तड़प नहीं पैदा होगी? पैदा होनी चाहिए ना कि अल्लाह ताला ने मुझको खिताब करके क्या कहा, अल्लाह ताला ने यहाँ पर इस आयत के अंदर क्या मुझसे अल्लाह ताला ने मुतालबा किया है, क्या अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तकाजा रखा है, किस चीज का हुक्म दिया है, क्या चीज बताई है, कौन सी रहनुमाई की है, ये तड़प होनी चाहिए। जैसे या अय्युहन्नास या अय्युहल्लज़ीना आमनु के अल्फाज सुने आदमी फौरन परेशान हो जाए कि इसके बाद अल्लाह ताला ने किस चीज का हुक्म दिया। तो निदा जो है ना वो तवज्जो का खास मकाम चाहती है। यानी ठीक है पूरा कुरान आपको तवज्जो से पढ़ना है, पूरे कुरान को पढ़ते हुए आपको उसकी गहराइयों में जाना है, उसके मानी को समझना है, उसके मुतालबों को पूरा करना है, लेकिन जहां निदा आ जाए तो वो निदा अल्लाह ताला आपकी खसूसी अटेंशन चाहता है, वहां पर आपकी खसूसी तवज्जो वहां पर चाहता है। तो जहां पे अल्लाह ताला की तरफ से निदा आ जाए वहां पर बिलखसूस जो है वो आपको अल्लाह ताला, जहां पर निदा आ जाए वहां खसूसी तौर पे आपको तवज्जो देनी चाहिए। समझ में आ गई बात मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? या अय्युहन नासु उबुदु रब्बकुमुल्लज़ी खलकक़ुम, ऐ लोगो इबादत करो अपने रब की, अल्लज़ी खलकक़ुम, जिसने तुमको पैदा किया। पहला हुक्म कुरान मजीद में किसका आया? इबादत का आया, है ना? पहला हुक्म किसका आया? अगर कोई सवाल कर दे कि कुरान मजीद में सबसे पहले किस चीज का हुक्म दिया गया, कुरान मजीद में सबसे पहले अल्लाह ने
इबादत का हुक्म दिया, या अय्युह अन्नास उबुदू, और अम्र का सेगा है उबुदू, इबादत करो, और अम्र का सेगा जो है वो वजूब पे दलालत करता है कि इबादत अल्लाह ताला की क्या है, वाजिब है। अब इस पे बहुत सारे सवाल जहन में उठते हैं। पहला सवाल तो ये जहन में उठता है ना कि ये अचानक मुनाफिकीन की बात होते होते, एक तो मैंने इल्तिफात बताया आपको कि ये अब सेगा तब्दील हो गया है, अब तक के मुनाफिकीन की बात हो रही थी, अब अचानक जो है वो डायरेक्ट सारे इंसानों से खिताब शुरू हो गया। फिर भी अब तक बात हो रही थी ईमान की, कि ईमान वाले ऐसे होते हैं, काफिर ऐसे होते हैं, मुनाफिक ऐसे होते हैं, सारे लोगों का ताल्लुक ईमान से है कि ईमान वाले हैं, ईमान वाले नहीं है। एक है जो मुनाफिकीन जो ईमान का दावा तो करते हैं लेकिन ईमान उनके दिल में नहीं है। इस कॉन्टेक्स्ट में हमारे जहन में तो ये बात आती है कि ऐसे कॉन्टेक्स्ट में अल्लाह ताला हुक्म देना चाहिए ईमान लाओ, भाई मुनाफिकीन की बात यानी काफी ईमान वालों की बात चल रही है, फिर काफिरों की बात आई, फिर मुनाफिकीन की बात आई, तो ये सारे ईमान ही के हवाले है, ऐसे ये सारे तबके बने। तो पहली बात जहन में आती कि जब ईमान की बात चल रही थी काफिरों की और मुनाफिकीन की, तो अल्लाह ताला को कहना चाहिए था ईमान लाओ, या अय्युह अन्नास आमिनू आना चाहिए था, आमिनू आमिनू बिरब्बिकुम, ऐ लोगों अपने रब पर ईमान लाओ। ईमान अल्लाह ने हुक्म नहीं दिया, डायरेक्ट अल्लाह ने इबादत का हुक्म दिया, ऐसा क्यों हुआ? तो उसका हम जवाब ये देंगे कि इबादत जो है ना वो बहुत वसी लफ्ज है। इबादत में ईमान भी शामिल है, इबादत में अमल भी शामिल है, यानी अल्लाह ताला की इबादत करो। अब अल्लाह की इबादत कैसे करनी है? जब किसी काफिर से हम कहेंगे अल्लाह की इबादत करो, तो काफिर से अल्लाह की इबादत, या मान लीजिए कि आदमी नास्तिक है, मुल्हिद है, वो खुदा ही को नहीं मानता, वो अल्लाह ताला के वजूद ही का मुनकिर है, उससे जब कहा जाएगा अल्लाह की इबादत करो, तो उसका मतलब क्या होगा? अल्लाह ताला के वजूद को मानो, अल्लाह ताला को खालिक मालिक मानो, अल्लाह को रब मानो, फिर अल्लाह ताला की तौहीद इख्तियार करो, अल्लाह पे ईमान लेकर के आओ और उसकी इबादत करो। उबुदू में ईमान का माना भी शामिल है। किसी ईमान वाले को जब हम कहते हैं, जब किसी काफिर को कहते हैं अल्लाह की इबादत करो, तो मतलब क्या होता है? पहले अल्लाह पे ईमान लाओ, ईमान लाने के बाद उसकी इबादत करो। और किसी मुसलमान को जब कहते हैं इबादत करो, तो मतलब जो इबादत का मारूफ माना है वो। तो उबुदू रब्बकुम, इसमें सारे इंसान शामिल हो गए। तुम मुल्हिद हो तो भी अल्लाह की इबादत करो। तो इबादत का ये मतलब नहीं कि आकर के नमाज पढ़ो सिर्फ, इबादत में ईमान भी शामिल है, क्योंकि अल्लाह ताला की इबादत, तौहीद भी अल्लाह ताला की इबादत है, ईमान भी अल्लाह ताला की इबादत है, नेकियां करना भी अल्लाह की इबादत है, नमाज पढ़ना भी अल्लाह की इबादत है, हज करना भी अल्लाह की इबादत है, पड़ोसी के साथ उसने सुलूक भी अल्लाह की इबादत है, वालिदैन के साथ एहसान भी अल्लाह ताला की इबादत है। तो अल्लाह ताला की इबादत करो, इबादत में ईमान भी आ गया और इबादत में अमल भी आ गया। आमतौर पर जब हम इबादत का लफ्ज़ बोलते हैं ना, तो हमारे जहन में इबादत का एक स्पेसिफिक एक पर्टिकुलर तस्वुर ही होता है, यानी अरब है भी, यानी इबादत एक खास माना में भी इस्तेमाल होती है, इबादत एक आम माना भी इस्तेमाल होती है। यहाँ पर उबदू रब्बकुम कह करके आम और खास दोनों माना मुराद है। देखिए, एक होती है इबादत आम्मा और एक होती है इबादत खासा। इबादत खासा का मतलब क्या होता है? कुछ आमाल होते हैं जिसको हम इंग्लिश में करें रिचुअल्स होते हैं, रिचुअल्स कह लें, या कुछ अफआल होते हैं ताबूत के, जैसे नमाज है, रोजा है, हज है, ये क्या है? कुछ ऐसे खास अफआल हैं इबादत के, जिनको हम मामलात के मुकाबले में बोलते हैं। यानी कभी कभी हम फर्क करते हैं ना, मैं आपको पता नहीं समझा पा रहा हूँ, कि कुछ तो हम कहते हैं ना कि फला चीज इबादत है और फला चीज मामला है, यानी वालदेन के साथ उसने सुलूक के मामलात में से है, निकाह मामलात में से है, तलाक मामलात में से है, और इबादत यानी नमाज, रोजा, अजकार, हज, ये सारे इबादत के अफाल हैं। तो एक होती है इबादत का खास माना, यानी वो खास जो कुछ अफआल हम करते हैं, कुछ एक्टिविटीज जो हम करते हैं, कुछ एक्ट्स जो हम करते हैं ताबुद वाले, उनको इबादत कहा जाता है। और इबादत का एक आम माना होता है। आम माना इबादत का क्या होता है? हर वो अमल जो अल्लाह ताला को महबूब है, चाहे वो दिल का हो, चाहे वो जबान का हो, चाहे वो आज़ा जवारे का हो, चाहे जाहिरी हो, चाहे बातनी हो, हर वो अमल जो हम अल्लाह ताला को खुश करने के लिए करते हैं वो इबादत है। एक इबादत का आम माना ये है। तो इबादत का आम माना यहाँ पे मकसूद है कि हर वो अमल जो हम करते हैं वो भी वाबुदु रब्बकुम के जरिए उसमें शामिल है, और खास तौर पे जो अफआल इबादत के अंजाम दिए जाते हैं, नमाज, रोजा, हज, ये भी इबादत के आम माना में शामिल है। नहीं समझा पा रहा हूं मैं। अल्लाह ने फरमाया या अय्युहन्नासु बुदू रब्बकुम, ए लोगो
इबादत करो अपने रब की। अब इबादत करो का मतलब क्या है? अगर हम ये समझे कि इबादत से मुराद जैसे नमाज पढ़ना है, रोजा रखना है, सिर्फ वही इबादत है, वो इबादत का वही माना है, तो ये तो इबादत का बहुत एक लिमिटेड तसव्वुर हो जाएगा कि बस अल्लाह ताला ने नमाज पढ़ने और रोजा रखने का हुक्म दिया है और हज करने का और इबादत के जो अफाल हैं वो करने का। लेकिन इबादत का एक ब्रॉड लेवल पर एक वसी माना भी होता है। वसी माना यानी हर वो अमल जो अल्लाह ताला को खुश करने के लिए किया जाता है वो इबादत है। इससे पहले इबादत की तारीफ जब इयाका नाबुदू में मैंने लिखाई थी आपको बहुत तफसील से, उसमें मैंने बताया था कि इमाम तैमिया का बड़ा मशहूर इबादत की तारीफ है कि वह इस्मुन जामियुन लिकुल्ली मा युहिब्बुल्लाहु व यर्दा मिनल आमाली व मिनल अक्वाली वल अफाली वल अमल मा ज़हरा मिनहा व मा बतन, इस तरह के अल्फाज हैं कि हर वो अमल जो अल्लाह ताला इबादत इस्मुन जामियुन लिकुल्ली मा युहिब्बुल्लाहु व यर्दा, इबादत जो है वो एक जामे लफ्ज है, हर उस चीज को शामिल है जिसको अल्लाह ताला पसंद करता है, चाहे वो अक्वाल हो, चाहे वो अफाल हो, चाहे वो जाहिरी हो, चाहे वो बातिनी हो। तो यहाँ पे जब कहा गया यान्नासु बुदू रब्बकुम, ऐ लोगो इबादत करो अपने रब की, तो अब सारे इंसानों को खिताब किया गया ना। इंसानों में वो लोग भी हैं जो ईमान वाले हैं, इंसानों में वो लोग भी हैं जो काफिर हैं, इंसानों में वो लोग भी हैं जो मुनाफिक हैं। तो उनसे जब डिमांड किया जा रहा है कि अल्लाह की इबादत करो, तो वो वसी माना में इबादत का जो वसी माना है वो शामिल है। नहीं, जब काफिर से कहा गया अल्लाह की इबादत करो तो उससे नहीं कहा गया चलो नमाज पढ़ो। काफिर से जब मुतालबा किया गया अल्लाह की इबादत करो, नहीं, अल्लाह पे ईमान लेकर के आओ। सबसे पहले इबादत का पहला जीना है ईमान लेकर के आना, कि ईमान लेकर के आओ अल्लाह पे। मुनाफिक से कहा जा रहा है इबादत करो, तो इसका मतलब नहीं कि आकर मस्जिद में सिर्फ नमाज पढ़ो, यानी अपने ईमान को दुरुस्त करो। जैसे जबान से ईमान का इकरार कर रहे हो, दिल में भी वैसा ईमान लेकर के आओ। ईमान वाले से जब कहा जा रहा है इबादत करो, तो इसका भी मतलब यह है कि अब आओ मस्जिद में नमाज पढ़ो, हज करो, जकात दो, जो अल्लाह का रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आकाम है उसकी इताअत करो। तो इबादत एक बहुत वसी माना है, इबादत का एक बहुत जो है अजीम माना है। अगर सिर्फ ये कहा जाता है लोगों ईमान ले आओ, तो ईमान वाला लफ्ज महदूद हो जाता। इबादत का लफ्ज बहुत वसी है, इसमें ईमान भी आ गए, इसमें अमल सवाले भी आ गए। तो ये जहन नहीं आना चाहिए कि अरे बात तो मुनाफिकीन की हो रही थी, अचानक अल्लाह ताला ने इबादत की बात की शुरू कर दी। मुनाफिकीन से भी कहा जा रहा अल्लाह की इबादत करो, काफिरों से भी कहा जाता है अल्लाह की इबादत करो, और अल्लाह की इबादत में पहली चीज यही कि ईमान लेकर के आओ, क्योंकि इबादत इताअत का नाम है ना। इबादत का मतलब है मुती हो जाना, झुक जाना। इबादत में के माना ही होते हैं झुक जाने के, खुजू के, अपने आप को कमतर साबित करने के, हम्बल जिसको हम कहते हैं, कि अल्लाह ताला के सामने हम्बल हो जाना, अल्लाह ताला के सामने मैंने बताया था कि जलील के जो माना होते हैं ना, जिल्लत, मस्कनत, यानी अरबी में जो है वो तरीक मोहब्बत, ऐसे रास्ते को कहा जाता है जिसपे लोगों ने चल करके उसको बिल्कुल पगडंडी बना दिया हो। तो ये जो इबादत का लफ्ज है ना, इसके इसके उमूम में ईमान भी शामिल है और इसके उमूम में अमल सवाले भी शामिल है। तो अल्लाह ने फरमाया या अय्युहन नासु बुदू रब्बकुम, ऐ लोगो इबादत करो अपने रब की, इसमें सारा दीन आ गया। उबुदू में इसमें ईमान भी आ गया, इसमें जो इबादत के खास अफआल होते हैं वो भी आ गए, नमाज, रोजा, हज, जकात, और इसमें जो मामलात की चीजें होती हैं, यानी वालदैन के साथ उसने सुलूक भी इबादत, पड़ोसियों के साथ उसने सुलूक भी इबादत, बीवी को अपने एक अब लुकमा देना अल्लाह ने फरमाया वो भी सदका है, जो बीवी के मुंह में एक लुकमा डालते उस पर भी सवाब है। हाँ, मुस्कुरा करके किसी को देखना भी इबादत। बाज लोगों ने ना बड़ी खूबसूरत सी बात कही है कि जो अल्लाह ताला की तौफीक जब बंदे को मिलती है ना, तो वो अपनी नियतों के जरिए से अपने मामलात को भी इबादत बना देता है। जो अल्लाह ताला की तौफीक से अल्लाह ताला जिसको नवाज देता है ना, तो उसको अल्लाह ताला ये तौफीक देता है ना, वो नियत के जरिए से अपने मामलात को भी इबादत बना देता है। मैंने खाना खा रहा है, वो खाना खाना एक मामला है, दुनियावी चीज है, लेकिन खाना खाते हुए बंदा ये नियत कर लेता है कि अल्लाह ने जिस्म मुझको दिया है, इसकी हिफाजत करना मेरी जिम्मेदारी है, ये अल्लाह ताला मुझसे मेरी सेहत के बारे में, मेरे जिस्म के बारे में कयामत के दिन सवाल करेगा। ये गोया कि अल्लाह ताला ने एक मिशन मुझको दिया है, अल्लाह ताला ने एक अमानत मुझको दी है, मैं खाना खा रहा हूँ ताकि अल्लाह ताला के हुक्म की फरमा बरदारी करके इस जिस्म को नुकसान पहुंचने से बचा सकूं। इबादत हो गया उसका खाना खाना, खाना खा रहा है ये सोच करके कि मैं खाना खा रहा हूँ ताकि इससे मुझे कुव्वत मिले, और कुव्वत मिलेगी तो मैं इस कुव्वत को अल्लाह ताला के इबादत के लिए, अल्लाह ताला की दीन की दावत के लिए सर्फ करूंगा। उसका खाना खाना इबादत बन गया। बंदे को जब तौफीक मिल जाती है अल्लाह की तरफ से, जो अल्लाह की तरफ से तौफीक बख्शे हुए लोग होते हैं,
वो नियतों के जरिए से अपने मामलात को भी इबादत बना देते हैं। मैं अक्सर एक मिसाल देता हूं ना कि कोई औरत जो है वो अपने बच्चे का डायपर चेंज करते हुए भी अगर नियत कर लेना तो उसका बच्चे का डायपर चेंज करना भी जो है वो इबादत बन जाए। आप कहीं पर चल करके जा रहे हैं, किसी के साथ हंस खेल रहे हैं, शौहर बीवी से गुफ्तगू कर रहा है, बीवी शौहर से गुफ्तगू कर रही है, उसको ये सोच लेगी एक दूसरे को खुश रखना अल्लाह ताला की एक जिम्मेदारी है जो अल्लाह ताला ने हमारे सरों पर डाली है, तो उनका आपस में गुफ्तगू करना भी इबादत बन जाता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा ने कहा ना, अल्लाह ने फरमाया कि तुम्हारा अपनी बीवी से हम बिस्तर होना भी सदका है, तो सहाबा ने कहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो तो हम अपनी शहवत पूरी करने के लिए जाते हैं, तो अल्लाह ने फरमाया कि अगर इसको हराम जरिए से पूरी करते तो क्या तुमको गुनाह नहीं मिलता। तो ये सोच ले बंदा कि मैंने इसके लिए एक हलाल जरिया इख्तियार किया तो ये भी अल्लाह ताला की फरमा बरदारी में मैंने किया है, वरना रास्ते आराम के बहुत खुले हुए थे, तो वो उसका अपनी बीवी के पास जाना भी सदका बन जाता है। तो जो अल्लाह ताला का की तौफीक जब बंदे को मिलती है ना, तो वो अपनी नीयत के जरिए से अपने मामलात को भी अपनी इबादत में कन्वर्ट कर लेता है। उसकी जरूरत है खाना, उसकी जरूरत पानी पीना, उसकी जरूरत पैसा कमाना, उसकी जरूरत है बाल बच्चों को कपड़े सिला करके देना, उसकी जरूरत है, उसकी अपनी जाती जरूरतें हैं, लेकिन इन जरूरतों को भी जब वो नियत अपनी दुरुस्त कर लेता है ना, तो ये जो जरूरतें होती है उसके मामलात वो भी इबादत में कन्वर्ट हो जाते हैं। और जब अल्लाह ताला किसी से तौफीक छीन लेता है, अल्लाह ताला किसी को तौफीक नहीं देता, हारे हुए लोग जो होते हैं वो नियतों की वजह से अपनी इबादतों को भी मामले में कन्वर्ट कर लेते हैं, यानी वो इबादत कर रहे होते हैं लेकिन उनको इबादत का सवाब नहीं मिल रहा होता। वो नमाज पढ़ रहे हैं लेकिन नमाज पढ़ते हुए उसके जहन में ये बात होती है कि ये मैं फलां साहब मुझको देख रहे हैं तो मैं अपनी नमाज जरा सा उनके सामने नमाजी बन जाऊं ताकि वो मुझको नमाजी समझे, नमाज लंबी कर देता है। नीयत गलत हो गई तो इबादत भी क्या बन गई, मामला बन गई। नीयत अच्छी थी तो मामला भी इबादत में कन्वर्ट हो जाता था, लेकिन नीयत गलत हुई तो क्या हुआ, जकात दे रहा है अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक, लेकिन जहन में ये बात आ गई कि पैसा खर्च करूंगा फलाने को दूंगा तो वो मुझको सेठ समझेगा, मुझको सखी और फयाज समझेगा, या मैं उसको फलाने को देता हूँ वो एहसान मानने वाला है, इसको दूंगा तो ये मेरा एहसान नहीं मानेगा, उसको दे दूंगा तो मेरा एहसान मानेगा, मेरे एहसान की बोझ तले दबा रहेगा। गलत नीयत की वजह से जकात जो एक इबादत थी वो क्या बन गई, उसके लिए मामला बन गया, यानी मामला यानी जिसका कोई सवाब उसको नहीं मिलेगा। तो नीयत बहुत अहम होती है। ईमान वाला बंदा, हिदायत याफ्ता बंदा, वो नीयत के जरिए से मामले को इबादत में कन्वर्ट कर लेता है, और जो मखजूल होता है, हारा हुआ बंदा, अल्लाह की अल्लाह ने जिसे अपनी तौफीक छीन ली है, वो अपनी गलत नीयत की वजह से इबादत को भी मामले में कन्वर्ट कर देता है। उसको उसकी इबादत का भी, और इबादत कर रहा होता है, वो हज करने जा रहा है, इतनी बड़ी इबादत कर रहा है, लेकिन जहन में उसके ये है कि मैं हाजी कहलाऊंगा, या हज करने जा रहा है ताकि लोग उसको हाजी समझें, या वो कोई पिकनिक नीयत से जा रहा है कि चलो पिकनिक हो जाएगी, एक सैर सपाटा हो जाएगा। अपनी गलत नीयत की वजह से उसने क्या किया, इबादत को एक सफर में कन्वर्ट कर लिया, बस एक आम सफर उसका रहिया, कुछ भी नहीं। उसने रोजा रखा लेकिन नीयत यह है कि लोग मुझे रोजेदार समझें, या अगर रोजा नहीं रखूंगा तो लोग क्या समझेंगे, तो उसका रोजा सिवाय भूख प्यास के कुछ नहीं रह गया उसके लिए। तो नीयत बहुत अहम होती है। यहां जब कहा गया इंसानों को कि अल्लाह की, अपने रब की इबादत करो, तो इबादत में सिर्फ नमाज रोजा एक पर्टिकुलर चीज जहन में नहीं आनी चाहिए कि ये अजकार या नमाज या रोजा, ये जो मखसूस अफआल होते हैं इबादत के मामला के मुकाबले में सिर्फ वही मुराद है, बल्कि इबादत अपने उमूमी माना में शामिल है। उसमें वो मखसूस अफआल भी आ गए, और उसके अलावा हर वो चीज जिससे अल्लाह ताला खुश होता है, जिससे अल्लाह राजी होता है, जो अल्लाह ताला अपने बंदे के लिए पसंद करता है, वो सारी चीजें इसके उमूम में शामिल हो गई। तो क्या, या अय्युहन नास, ए लोगो, उब्दू रब्बकुम, इबादत करो अपने रब की। अल्लाह ने हुक्म दे दिया, अल्लाह का हुक्म जो है वो वाजिब है, उस पर अमल करना। तो हमको ये पता चला कि अल्लाह तआला की इबादत हर इंसान पर वाजिब है। समझ में आया आपको मैंने क्या बोला इतना देर तक के? अच्छा, अब अल्लाह तआला यहाँ चाहता तो या अय्युहन नास उब्दुल्लाह भी कह सकता था, लेकिन अल्लाह तआला ने यहाँ पे उब्दुल्लाह नहीं कहा, बल्कि उब्दू रब्बकुम कहा। उब्दुल्लाह सिर्फ अगर कहा जाता तो सिर्फ हुक्म हो जाता, उब्दू रब्बकुम कहने से हुक्म भी मिल गया और हुक्म के साथ उसकी हिकमत भी पता चल गई, इल्लत भी पता चल गई, दलील भी पता चल गई, यानी इबादत करो अपने रब की। होया कि कहा जा रहा है इबादत करो अपने रब की, क्यों करो, क्योंकि वो तुम्हारा रब है। इबादत का मुस्तहिक वही है जो रब हो, उसकी इबादत मत करो जो रब नहीं है। इबादत का मुस्तहिक वही है जो रब हो। मैंने इससे पहले कई बार आपसे कहा कि कुरान मजीद का जो बुनियादी मुकदमा है तौहीद का, वो क्या है, अल्लाह ताला की रुबूबियत को उसकी उलूहियत के लिए बतौर दलील पेश करना। यानी दो चीजें हैं ना, एक तो अल्लाह ताला अकेला रब है,
ये तो तुम भी मानते हो कि अल्लाह अकेला रब है, अल्लाह ही अकेला खालिक है, अल्लाह ही अकेला मालिक है, अल्लाह ही अकेला राजिक है, उसी ने जमीन व आसमान बनाए, उसी ने मौत और जिंदगी बख्शी है। ये तो मुशरिकीन मक्का भी मानते थे। तो क्योंकि वो तुम्हारा अकेला रब है तो इबादत भी उसी की करो। इबादत का हक वही रखता है जो रब हो, जो रब नहीं वो इबादत का हक भी नहीं रखता। तो बंदों को खिताब करके कहा जा रहा है कि अल्लाह के बंदो, ऐ लोगो, इबादत उसकी करो जो तुम्हारा रब है, लिहाजा उसकी इबादत मत करो। इसका मफहूम मुखालिफ क्या होगा कि उसकी इबादत मत करो जो रब नहीं है। गोया कि इबादत की जो इबादत का जो सबब है, यानी जो चीज अल्लाह ताला को इबादत के लायक बनाती है, वो क्या है? अल्लाह ताला का रब होना। हम कहते हैं अल्लाह ही अकेला इबादत का मुस्तहिक है। क्यों? क्योंकि वही अकेला रब है। तो ये उबुदुल्लाह कहते तो वो माना पैदा नहीं होते जो रब्बकुम कहने से पैदा हो गए माना, कि अल्लाह की इबादत करो क्योंकि वो ही अकेला तुम्हारा रब है। तो वो जो बात मैंने इससे पहले कई बार कही है कि रुबूबियत को उलूहियत के लिए बतौर दलील पेश करना, ये मकसूद है, जो उबुदुल्लाह कहकर के नहीं मुकम्मल हो सकता था। तो इस मकसद के तहत उबुदुल्लाह कहने की बजाय उबुदु रब्बकुम का, ए लोगो इबादत करो अपने रब की। हाँ, अपने रब की। अच्छा, ओ बुदु रब्बा भी अल्लाह ताला बोल सकते थे, लेकिन कुम कह दिया कि तुम्हारा रब। हाँ, यानी एक तरह से क्या क्या बोलेंगे उसको, एक तरह से एक इमोशनल जो है वो हुक्म है ना। एक रब्बकुम कहने से क्या हुआ, उस हुक्म को एक इमोशनल टच मिल गया, तुम्हारा रब है ना, ये अल्लाह ताला ही हमको कह रहे हैं ना। तो वो यानी तुम्हारा जो अपने रब के साथ ताल्लुक है, वो जरा देखो ना कि रब यानी रब हम रब का मतलब क्या होता है। मैंने सिर्फ रब का मतलब होता है कि अल्लाह ताला हमारा खालिक है, अल्लाह ताला हमारा मालिक है, अल्लाह ताला हमारे उमूर का निगहबान है। जो नेमतें भी हमको मिली है अल्लाह ताला के देने से मिली है, अल्लाह ताला हमारा सरदार है। वो जो रब्बकुम में यानी अल्लाह ताला हमारा रब है तुम्हारा, जब हम किसी चीज की निस्बत किसी चीज की तरफ करते हैं ना, तो वो जो एक ताल्लुक होता है वो बयान हो रहा है ना, तुम्हारा रब नहीं। वो बुद्ध रब भी कहा जा सकता था ना, रब की इबादत करो, लेकिन तुम्हारे रब की इबादत करो। कुरान मजीद का जो एक अप्रोच है ना, एक अप्रोच कुरान मजीद का होता है मंतिकी अप्रोच, एक लॉजिकल चीजें बयान की जाती है। और कुरान मजीद का एक अप्रोच होता है इमोशनल अप्रोच। आप ये देखिए कुरान मजीद में ना अल्लाह ताला ने ये इमोशनल अप्रोच भी बहुत रखा है, क्योंकि इंसान जो है ना वो सिर्फ अक्ल नहीं, इंसान सिर्फ अक्ल नहीं है, इंसान अक्ल और जज्बात का मजमुआ है। यानी इंसान के पास सिर्फ लॉजिक नहीं है, इंसान के पास इमोशंस भी है, और बहुत शदीद तरह के इमोशंस है ना। इंसान हर चीज में लॉजिक नहीं ढूंढता है, ठीक है, बहुत कुछ लोग बहुत ज्यादा लॉजिकल होते हैं, लेकिन इंसान अपनी मजमुई फितरत के हिसाब से सिर्फ लॉजिकल नहीं है। वो लॉजिकल होने के साथ साथ इमोशनल भी है। बहुत बहुत सारी चीजों में ऐसी जगह भी आदमी इमोशनल हो जाता है ना, जहां वो उसको पता होता है कि लॉजिक यहाँ पे इमोशनल होने के कोई लॉजिकली कोई चांस नहीं। मसलन बहुत सारे लोग जो है वो कहानी पढ़ते पढ़ते रोने लगते हैं। अच्छा अफसाना कोई हो तो, कई एक अफसाने ऐसे हमने जिंदगी में पढ़े, खासतौर पर वो उर्दू अदब में, खासतौर पर जो बंटवारे पर अफसाने लिखे गए। कुदरतुल्ला शिहाब का एक बड़ा जबरदस्त अफसाना है, जो हिंदुस्तान से तकसीम के बाद यहाँ के लोग गए, अच्छे लोग पाकिस्तान में जाकर के उनके क्या हालात हुए, उस पर एक अफसाना है। मैं लिटरली उसको पढ़ते हुए रोया हूँ, मतलब वो ऐसी उन्होंने मंजर कशी की है। तो लोग अफसाना पढ़ते पढ़ते रोने लगते हैं, लोग फिल्में देखते देखते रोने लगते हैं, ड्रामे देखते देखते रोने लगते हैं। लॉजिक तो ये बोल रही है कि वो तो एक्टिंग कर रहा है, उसके पास तो वो सिर्फ वो पता नहीं उसने कितने कट लिए होंगे वो शॉट जो है वो शूट करते हुए। लॉजिक से आदमी नहीं देख रहा होता, लेकिन ना इंसान के अंदर इमोशंस होते हैं। तो वो इंसान, मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि इंसान सिर्फ लॉजिक का नाम नहीं है। बाज मरतबा मुल्हिद जो लोग हैं ना, उनका अप्रोच सिर्फ और सिर्फ लॉजिकल होता है, और वो सिर्फ लॉजिक तलाश कर रहे होते हैं। तो कुरान मजीद का अप्रोच सिर्फ लॉजिकल नहीं है, ठीक है, कुरान मजीद लॉजिक को भी अपील करता है, अक्ल को भी अपील करता है, लेकिन इंसान सिर्फ अक्ल नहीं है, इंसान अक्ल के साथ साथ उसके अंदर जज्बात भी है। बाज मरतबा इंसान के जज्बात को कुरान मजीद में ऐसे एकदम जोड़ा जा रहा होता है ना, कि वो जज्बात की शिद्दत में रोने लगता है। नहीं, बाद साहब के बारे में आता नहीं कुरान मजीद
सुनते ही रोने लगते थे। तो वो जो आंखों से आंसू गिरते थे वो सिर्फ इसलिए नहीं कि उनकी लॉजिक को अपील की गई है। भाई कुरान मजीद इंसान की इमोशंस को अपील करता है, उसको जज्बाती बनाता है, जज्बाती अप्रोच कुरान मजीद के अंदर है। ये मैं शुरू में बता रहा हूँ क्योंकि ऐसी जैसे कुरान मजीद एक बड़ी प्यारी आयत है, या कैसे है वो, या अय्युहल इंसानु मा गर्रका, सूरह इन्फितार की आयत नंबर 6, या अय्युहल इंसानु मा गर्रका बिरब्बिकल करीम, ए इंसान मा गर्रका बिरब्बिकल करीम, तेरे करीम रब से तुझे किसने धोखे में डाल करके रखा हुआ है, हाँ किसने धोखे में डाल करके रखा हुआ है तेरा करीब रब। ये तो एकदम एकदम इमोशनल अप्रोच कि तेरा रब इतना कर्म करने वाला, उसको छोड़ करके तू कहाँ जा रहा है। कुरान में एक जगह फ़ाइना तज़हबून, कहाँ जा रहे हो, हाँ इतना अल्लाह ताला ने दिया फिर उसको छोड़ के कहाँ जा रहे हो। तो एक इमोशनल अप्रोच भी कुरान मजीद का होता है। जब आप कुरान मजीद पढ़े ना तो देखेंगे कहीं कहीं कुरान मजीद ना आपके इमोशंस को टच कर रहा होता है। तो ये फाबुदु रब भी कह देते, एक लॉजिकल रब जो है ना वो एक लॉजिक तो अल्लाह ताला ने दे दी, एक अल्लाह ताला लॉजिक दे दी, अल्लाह की इबादत क्यों करना है क्योंकि वो रब है। लेकिन फिर रब्बकुम, सारी कायनात का रब है ना, रब्बुल आलमीन है, फअबुदुल्लाह रब्बुल आलमीन भी अल्लाह ताला बोल सकते थे कि उबुदु रब्बुल आलमीन, लेकिन रब्बुल आलमीन नहीं कह रहे, रब्बकुम, तुम्हारा अपना रिलेशन देखो ना तुम्हारे रब के साथ कैसा है, उसकी करम नवाजियां देखो, उसकी नेमतें देखो तुम्हारे साथ कितनी है, तुम्हारे पैदा होने से लेकर के अब तक के कितने एहसानात उसके, उसकी इबादत करो। तुम किसकी इबादत कर रहे हो जिसने ना तुमको पैदा किया, ना तुम्हारे खाने का इंतजाम किया, ना तुम्हारी पानी का इंतजाम किया, ना तुम्हारे रिस्क का इंतजाम किया, ना तुम्हारे ऑक्सीजन का इंतजाम किया। तुम अपने रब को छोड़ करके किसकी इबादत कर रहे हो जो तुम्हारा कुछ भी नहीं है, जिसका तुम्हारे साथ कोई ताल्लुक नहीं है। तो एक इमोशन यानी एक ताल्लुक जो तुम्हारा अल्लाह से है उसको बीच में ला करके उसका हवाला दिया जा रहा है कि तुम्हारा वो समझे कि वो यहाँ पे असल में कुरान मजीद जब आप पढ़े ना तो आप देखेंगे ये ताबीर इस्तेमाल हुई इसकी जगह यही है और ये भी हो सकता था, पर ये सारी ताबीरात छोड़ करके, ये सारे अल्फाज छोड़ करके खास इस तरीके का इंतखाब अल्लाह ने क्यों किया, इस तरह से बात क्यों कही, बात तो ऐसे ऐसे और ऐसे भी कही जा सकती थी पर इसको छोड़ करके अल्लाह ने ये तरीका क्यों इख्तियार किया। तो वो जो तुम्हारा एक ताल्लुक है अल्लाह से ना, वो अल्लाह ताला उस ताल्लुक को बीच में ला करके तुम्हारे इमोशंस को अप्रोच कर रहा है कि तुम्हारा रब, अपने रब की इबादत करो जो तुम्हारा रब है, तुम किसकी इबादत कर रहे हो जो तुम्हारा रब नहीं है। तो रब्बकुम, तुम्हारा रब, मैं आप समझ रहे हैं मैं क्या बोलना चाह रहा हूं कि मैं बोले जा रहा हूं, यानी मैं ये बताना चाह रहा हूं ना कि हम जब किसी चीज की तरफ निस्बत करते तो वो निस्बत हमारे ताल्लुकात को दर्शाती है ना, यानी हमारा उससे, जैसे मैंने बताया ना कुरान मजीद में बहुत सारी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने अब्बा से खिताब करते हैं तो वो क्या बोल रहे हैं, या अबती, ए मेरे अब्बा। जब हम निस्बत करते हैं किसी चीज की तरफ ना तो वो हमारे एक ताल्लुक का इजहार होती है, हमारे एक रिलेशन का इजहार होती है, ए मेरे अब्बा, है ना। ये सिर्फ पहचान करने के लिए मेरे अब्बा तो नहीं बोल रहे ना, बल्कि अपने से जो हजरत इब्राहिम के वालिद का ताल्लुक है हजरत इब्राहिम से उनके वालिद का जो ताल्लुक है ना, उस ताल्लुक का हवाला देने के लिए बोलते हैं या अबती, ए मेरे अब्बा, ए मेरे अब्बा। हाँ, हजरत लुकमान इस्लाम जो है वो अपने बेटे से उनको दावत दे रहे हैं, समझा रहे हैं, तो या बुनैया, ए मेरे बच्चे। हम निस्बत कब करते हैं किसी चीज की तरफ, निस्बत का मकसद होता है जो हमारा उसके साथ रिलेशन है उस रिलेशन का हवाला देना, उस ताल्लुक का हवाला देना। तो ये कह दिया जाता है रब्बुल आलमीन की इबादत करो, तो रब्बुल अगरचे आलमीन में हम भी शामिल है लेकिन वो कैफियत नहीं पैदा होती दिल की ना, जो एक ताल्लुक के इजहार वाली कैफियत रब्बकुम में पैदा हो रही है वो रब्बुल आलमीन में नहीं पैदा होती थी। तो वो जो ताल्लुक की कैफियत है ना, उस कैफियत का भी हवाला देना चाह रहे हैं कि तुमको इबादत का हुक्म दिया जा रहा है अपने रब की। अब रब जब हम बोलते हैं ना रब के, अब हदीस तो मैं बार बार नहीं दिला सकता हूं, लेकिन अगर आपने वो रब्बुल आलमीन की तफसीर अगर हमारी सुनी है तो उसमें ना रब जो है उसका सबसे गहरा ताल्लुक दुनिया में किसका होता है, रब का, अपने बंदे के साथ, वरना उस ताल्लुक से आला तो कोई ताल्लुक ही नहीं हो सकता है। इतने एहसानात, इतने इकरामात की हम गिन नहीं सकते। तो जिस रब ने इतने एहसानात किए हैं, जो तुम्हारा मोहसिन है, जिसने तुमको पैदा करने से लेकर हर नेमत तुमको दी है, उसकी इबादत करो। अब फिर उसको पलट दे आप, उसका जो मफूवे मुखालिफ होता है, जो उसका उल्टा माना होता है, फिर तुम किसकी इबादत कर रहे हो, वो जो तुम्हारा रबी नहीं है, ना खालिक है, ना मालिक है, ना राजिक है। तो इसलिए रब्बुल आलमीन कहने के बजाय या महाज अर रब कहने के बजाय रब्बकुम कहा, ताकि वो एक
तुम्हारे साथ जो उसका एहसान वाला ताल्लुक है वो भी बीच में तुम्हारे जहन के अंदर रहे, और वो जो एक इमोशनल एक वो जो है इमोशन लॉजिकल भी और एक इमोशनल भी उसके साथ एक अटैचमेंट इस हुक्म के साथ तुम्हारा हो जाए। आगे बढ़ते हैं, अल्लज़ी खलक़कुम, जिसने, अच्छा वो रब कौन है? अब रब की तो बहुत सारे औसाफ हैं, रब की तो बहुत सारी नेमतें, लेकिन सारे औसाफ को छोड़ करके अल्लाह ने खास वस्त का जिक्र किया, क्योंकि ये पहला हुक्म है इबादत का ना, अल्लज़ी खलक़कुम, जिसने तुमको पैदा किया है, खलक़कुम तुमको पैदा किया। अब अल्लाह ताला तो बहुत सारी चीजें, अल्लाह ने पैदा भी किया है, अल्लाह ने बहुत सारी नेमतें दी हैं, अल्लाह तुम्हारा मालिक भी है, अल्लज़ी रज़क़कुम भी कहा जा सकता था, जो तुम्हारा राज़िक है, तो बहुत सारी सिफतें हैं अल्लाह ताला की, यानी जो रुबूबियत से रिलेट रुबूबियत से ताल्लुक रखने वाली, लेकिन सारी सिफतों को छोड़ करके खास सिफत खल्क का जिक्र किया कि अल्लाह ताला क्या है, खलक़कुम, उसने तुमको पैदा किया है, क्योंकि सारी चीजों का आगाज असल में खल्क ही से होता है ना, खल्क ही से सारी चीजों का आगाज होता है, पैदा किया, फिर उसके बाद जो भी नेमतें तुमको मिली पैदा करने के बाद मिली। तो सबसे हम अल्लाह की इबादत क्यों करते हैं? हम अल्लाह की इबादत करते हैं उसकी अजमत का एतराफ करने के लिए कि अल्लाह ताला बहुत अजीम है। एक तरह से इबादत करके बंदा जो है वो अल्लाह ताला की अजमत को एक्नॉलेज कर रहा होता है, अल्लाह की अजमत का एतराफ कर रहा होता है, अल्लाह ताला की अजमत पर उसकी हम्द सना कर रहा होता है। तो अल्लाह ताला की अजमत का सबसे पहला जो तासुर हमारा पैदा होता है वो तो खल्क, यानी पैदा किया अल्लाह ने, चीजों का वजूद में आना, अदम से वजूद में आ जाना, चीजें नहीं थी, नॉन एग्जिस्टेंस से एग्जिस्ट करना चीजों का, तो सबसे पहले तो यही चीज है जो एक बंदे को अल्लाह की अजमत का एहसास दिल के अंदर पैदा करती है। इबादत असल में अल्लाह की ताजीम का नाम है। ताजीम कब पैदा होगी? जब अल्लाह की अजमतों का पता हो। तो अल्लाह ताला की अजमत में सबसे बड़ी चीज तो ये है कि चीजें मौजूद नहीं थी, अल्लाह ताला ने उनको वजूद बख्शा। खल्क का मतलब होता है अदम से वजूद में लाना, चीजें नहीं मौजूद थी, अल्लाह ताला ने उनको वजूद बख्शा। खलक़कुम, तुम नहीं थे, तुम मौजूद ही नहीं थे, उसने तुमको पैदा किया। हल अता अलल इंसान हीनु मिन अद्दहरी लम यकुन शैयन मस्कूरा, क्या इंसान पर ऐसा दौर नहीं गुजरा जब वो कोई भी काबिले जिक्र चीज ही नहीं था, वो वजूद ही नहीं रखता था, उसका कोई वजूद नहीं था। हम आज हैं मौजूद, हम आज से 100 साल पहले हम में से कोई भी नहीं था, हम वजूद ही नहीं रखते थे, अल्लाह ताला ने हमको वजूद दिया। सबसे पहली चीज यही हुई कि वजूद दिया, फिर उसके बाद उस वजूद के साथ नेमतों की नदियां बहा दी, नेमतों की उतना हम गिन ही नहीं सकते, इतनी नेमतें दी। लेकिन आगाज किससे हुआ? आगाज हुआ हमको पैदा करने से। तो अल्लाह ताला की सबसे अजीम चीज है कि अल्लाह ताला ने पैदा किया, यानी अल्लाह ताला की अजमत सबसे बड़ी, अल्लाह ताला की अजमत यह है कि अल्लाह ने पैदा किया। सबसे यूनिक चीज जो अल्लाह ताला के यहाँ यानी बंदे को दिखाई देती है कि अल्लाह ताला पैदा करने वाला है, क्योंकि इसलिए आप कुरान मजीद में देखेंगे ना कि खल्क को अल्लाह ताला ने बहुत सारी जगहों पर अल्लाह ताला के माबूद होने के लिए बतौर दलील पेश किया कि अल्लाह खालिक है। अल्लाह ने फरमाया जमीन आसमान की सारी चीजों को बता करके फरमाया हाज़ा खल्कुल्लाह, ये अल्लाह ताला की मखलूक है, ये अल्लाह ने पैदा किया, ये जमीन, ये आसमान, ये सितारे, ये चांद, ये सूरज, ये हवाएं, ये बिजलियां, ये बादल, ये सब अल्लाह ने पैदा किया। हाज़ा खल्कुल्लाह, ये अल्लाह की मखलूक है। फअरूनी माज़ा खलक़ुल्लज़ीना मिन दूनी, तो दिखाओ हमको कि तुम अल्लाह के अलावा जिनकी इबादत करते हो उन्होंने अल्लाह के अलावा क्या पैदा किया है, अल्लाह को छोड़कर उन्होंने क्या पैदा किया? सारी मखलूक तो अल्लाह की है, तो अल्लाह को छोड़कर के तुम जिनकी इबादत करते हो उन्होंने क्या पैदा किया? कुछ भी नहीं पैदा किया। अल्लाह ने फरमाया इन मुशरिकीन से कि तुम जिनकी इबादत करते हो लन यखलुकु ज़ुबाबं वलव इज्तमऊ लह, कि लन यखलुकु ज़ुबाबं वलव इज्तमऊ लह, कि तुम अल्लाह के अलावा जिनको पुकारते हो ये एक मक्खी भी पैदा नहीं कर सकते। यानी पैदा करना ये बहुत बड़ी चीज है कि अल्लाह पैदा करने वाला है। तुम जिन जिन की इबादत करते हो, जिनकी पूजा पाठ करते हो, वो तो एक मक्खी भी पैदा नहीं कर सकते। तो कुरान मजीद में बहुत सारे मकाम आते, कुछ एक आयतें मुझे ऐसी याद आ रही बल्कि मेरे ख्याल से वो आयत फारूनी मादा खलक अल्लज़ीन मिन दूनी, इस तरह के अल्फाज है कि अल्लाह के अलावा जो लोग हैं उन्होंने क्या पैदा किया ये दिखाओ। तो ऐसी बहुत सारी आयतें जिनमें खल्क को अल्लाह ताला के माबूद होने के लिए बतौर दलील पे, अल्लाह ताला माबूद है क्योंकि वो खालिक है, और
तुम जिनको अल्लाह के अलावा पुकारते हो वो किसी भी चीज को पैदा, तुमको भी पैदा नहीं किया, तुम्हारे अलावा भी उन्होंने कुछ भी पैदा नहीं किया। तो अल्लाह ताला की अजमत, सबसे बड़ी अल्लाह की अजमत की निशानी जो उनको दिखाई देती है वो ये कि अल्लाह ताला ने पैदा किया है, अल्लाह ताला खालिक है, और तुम जिनकी इबादत करते हो उन्होंने तो कुछ भी पैदा नहीं किया। तो इबादत का हक वो रखता है इबादत का हक वो रखता है जो खालिक है, जो खालिक नहीं है वो इबादत का हक नहीं रखता। तो इसलिए अल्लाह ताला की बहुत सारी करामतें हैं, अल्लाह ताला की बहुत सारी अजमतें हैं, उन सारी अजमतों में खास तौर पे खल्क की अजमत को जिक्र करने के यहाँ पे वजह क्या थी, क्योंकि खल्क जो है वो अल्लाह की अजमत की एक सबसे बड़ी निशानी जो हमको दिखाई देती है। यानी अल्लाह ताला की जो सबसे अजीम चीज हमको दिखाई देती है वो ये कि दुनिया में हर कोई मखलूक है और उसका खालिक अकेले अल्लाह है। अच्छा, यहाँ पे खल्क को खास तौर पे इसलिए भी जिक्र किया गया कि जो मक्का के मुशरिकीन थे वो अल्लाह ताला के खालिक होने का इनकार नहीं करते थे, वो मानते थे कि अल्लाह ताला खालिक है। कुरान मजीद में कई मकामात पे ये बात आई है कि अगर तुम पूछो इनसे मुशरिकीन मक्का से कि ये जो है वो खालिक आसमान और जमीन का कौन है, तो वो कहेंगे अल्लाह, अल्लाह ताला के खालिक होने का वो इनकार नहीं करते थे। तो उनसे कहा गया जब तुम अल्लाह के खालिक होने का इनकार नहीं करते हो तो उसके माबूद अकेले होने का क्यों इनकार करते हो, अगर अकेला खालिक वही है तो अकेला माबूद भी वही होना चाहिए, अगर ला खालिक इल्लल्लाह है तो ला इलाहा इल्लल्लाह भी होना चाहिए। ये अजीब है कि तुम ला खालिक इल्लल्लाह को तो तस्लीम करते हो लेकिन ला इलाहा इल्लल्लाह को तस्लीम नहीं करते हो, जबकि इलाह वही है जो खालिक है, इलाह उसी को होना चाहिए जो खालिक है। तो अगर खल्क उसी ने किया तो इबादत का हक भी वही रखता है। तो मुशरिकीन ने मक्का क्योंकि अल्लाह के खालिक होने का इनकार नहीं करते थे इसलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने खास तौर पे खल्क का जिक्र पहले किया। तो ये भी एक वजह है कि अच्छा अल्लाह ताला की नेमतें भी हम इबादत हम अल्लाह ताला के शुक्रिया के लिए भी करते हैं, और अल्लाह ताला की नेमतें तो बहुत सारी है लेकिन अल्लाह की सारी नेमतों में सबसे पहली नेमत तो यही कि उसने हमको पैदा किया है, फिर उसके बाद सारी नेमतों का जिक्र आता है। तो शुक्रगुजारी अगर करनी है तो शुक्रगुजारी का सबसे पहला तकाजा है कि जिसने पैदा किया उसकी इबादत करके उसकी शुक्रगुजारी करो, यानी इबादत ताजीम है। तो अजमत सबसे पहले अल्लाह ताला की जो है वो खल्क है, और मुशरिकीन ने मक्का क्योंकि अल्लाह ताला को खालिक मानते थे इस वजह से उनको कहा गया कि अल्लाह की इबादत करो। और तीसरी चीज ये कि खल्क जो है वो अल्लाह ताला की सबसे पहली नेमत है, और इबादत के जरिए हम क्या करते हैं नेमतों का शुक्रिया अदा करते हैं कि अल्लाह ताला ने बहुत सारी नेमतें दी उसका शुक्रिया। तो सबसे पहली तो खल्क की नेमत अल्लाह की, अल्लाह ने हमको पैदा किया, पैदा नहीं करता तो हमको ये नेमतें नहीं मिलती, ये वालदैन ये हम रिश्तेदार हमारे ये नेमत है, ये हमारा दीन जो मिला है हमको वो नेमत है, तरह तरह के जो अल्लाह ताला ने खाने फराम की वो नेमत है, ये सारी नेमतें खल्क के बाद है। तो खल्क सबसे पहली नेमत है इसलिए इसका जिक्र सबसे पहले किया, या अय्युहन्नासु बुदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम। अब यहाँ पर भी अल्लाह ताला ने सारी कायनात को पैदा किया लेकिन खास तौर पर कहा जा रहा है जिसने तुमको पैदा किया, जिसने तुमको पैदा किया। यहाँ पे भी वो जो एक इमोशनल ताल्लुक है बंदे का अल्लाह से उसको बीच में लाया जा रहा है कि तुमको उस रब की इबादत का हुक्म दिया जा रहा है जो तुम्हारा खालिक है, तुम्हारा खालिक है। वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, और तुमसे पहले के लोगों को भी पैदा किया। कौन लोग हैं तुमसे पहले, यानी जितने भी लोग तुमसे पहले गुजरे हैं हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर के तुम्हारे बाप दादों तक, सबको अल्लाह ने पैदा किया। वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, अब इसका खास तौर पर जिक्र इसलिए किया कि अल्लाह ताला की तो अजमत समझ में आए कि ऐसा नहीं कि आज तो अल्लाह ताला ने तुमको पैदा किया है कल कोई और किसी को पैदा करता था, नहीं, जब से ये कायनात वजूद में आई है इसको वजूद में लाने वाला अल्लाह है। कितने इंसान इस दुनिया के अंदर पैदा हुए सबको अल्लाह ही ताला ने पैदा किया, तो उसकी अजमत है कि वो हमेशा से खालिक है, हमेशा खालिक रहेगा, उसके अलावा उसके अलावा कभी कोई खालिक रहा ही नहीं है, वही हमेशा से खालिक है, वही हमेशा खालिक रहेगा। खास तौर पे मक्का के मुशरिकीन यहाँ पे मुखातब है, तो उनके लिए बड़ा प्रॉब्लम ये था कि हमारे बाप दादों ने तो किसी और की पूजा की है, वो तो किसी और की इबादत करते रहे, तो हम उनके दीन को छोड़ करके मोहम्मद के दीन कैसे कबूल कर ले। तो बताया जा रहा है कि तुम्हारे बाप दादों को भी पैदा करने वाला अल्लाह है, तुम अपने बाप दादों को बहुत अजीम समझते हो ना, तो सोचो वो रब कितना अजीम है जिसने तुम्हारे बाप दादों को भी पैदा किया है। तो क्या बाप दादा की मोहब्बत में उस अजीम रब की नाफरमानी करोगे जो बाप दादों का भी खालिक है? यानी आप देखेंगे कि जो ना सिर्फ ये अल्लाह के नबी के जमाने के मुशरिकीन लेकिन अल्लाह के नबी से पहले आने वाले भी जो मुशरिकीन थे, जो अंबिया थे, उनके जो कौमें थी, उन कौमों ने अपने नबियों की बात मानने से भी इनकार किया, तो दलील क्या थी कि हमारे बाप दादा ऐसा नहीं करते थे।
बुतों की पूजा करते थे, वो तो फला फला को माबूद मानते थे। हाँ, इन्ना वजदना आबाना कदालिक यफालून, हमने अपने बाप दादों को ऐसे ही करते हुए पाया। इनसे बताया जा रहा है कि तुम अपने बाप दादों को इतना अजीम समझते हो, तुम्हारे बाप दादों का भी खालिक अल्लाह है। तो बाप दादों की मोहब्बत इतनी ज्यादा हो गई है कि उनकी मोहब्बत में उनके खालिक का इनकार कर दोगे, ये तो बहुत अजीब बात हो जाएगी। अल्लाह तुम्हारा भी खालिक है और तुम्हारे बाप दादों का भी खालिक है। तो गोया कि वो जो बाप दादा की तकलीद का मिजाज था ना, उसका इनकार किया जा रहा है कि बाप दादा की तकलीद में शिर्क की तरफ मत जाओ, क्योंकि तुम्हारे बाप दादा को भी पैदा करने वाला अल्लाह है। तो जो तुम्हारे बाप दादा बड़े हैं, उनको पैदा करने वाला बड़ा है, जो बड़ा है उसको छोड़ करके छोटे की तरफ मत जाओ। तो ये एक तकलीद का इनकार है गोया की, जो खास तौर पे मक्का के मुशरिकीन के पस मंजर में समझिए कि उनके लिए बाप दादा की इताअत बहुत बड़ी चीज थी। आप देखिए ना कि अबू तालिब को सारा हक पता था, लेकिन क्या है, अगर मैंने ये दीन छोड़ दिया तो लोग बोलेंगे देखो अपने बाप दादा के दीन से फिर गया। यानी किसी भी आज के जमाने में भी ना, अगर किसी काफिर को इस्लाम की समझ में आ जाए तो उसको सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये होता है कि मेरा खानदान, मेरे बाप दादा, मेरी पूरी कम्युनिटी, मेरी पूरी कौम एक मजहब को मानने वाली, मैं उस मजहब को छोड़ करके मुसलमान कैसे हो जाऊं। जो इसके लिए करेज चाहिए होता है ना, जो अपना अपने बाप दादों का दीन छोड़ने के लिए बहुत हिम्मत चाहिए होती है, बहुत अज्म चाहिए होता है। मुश्रिकीन के अंदर बहुत सारे लोग थे जो हक समझते थे, लेकिन वो हक क्यों नहीं कबूल कर पा रहे थे कि मेरे बाप दादा इतना सब करते हुए आए हैं, अगर मैं उनके दीन को छोड़ दूं तो इसका मतलब मैं उनको गुमराह समझ रहा हूँ। अल्लाह ताला वो जो एक अपने बाप दादा की तकलीद का मिजाज था उस पे जरब लगा रहे हैं कि तुम ही नहीं, तुम्हारे बाप दादा जिनके दीन को छोड़ना तुमको गवारा नहीं, उनका खालिक भी अल्लाह है, उनको भी पैदा करने वाला अल्लाह है, और तुम भी ये बात तस्लीम करते हो, इसका तो तुम भी इनकार नहीं करते हो। तो अपने बाप दादा की मोहब्बत में उनके खालिक का इनकार कैसे तुम कर सकते हो, उसकी इबादत से कैसे मुंह मोड़ सकते हो। तुम लदीन मिन कब्लिकुम से एक जरा सा मुशरिकीन के यहाँ जो अपने बाप दादों की अजमत का तसव्वुर था, और वो क्योंकि कबायली मुआशरा था ना, कबायली मुआशरे में हम उसको नहीं समझ सकते, कबायली मुआशरे में बाप दादों की अजमत का बहुत तसव्वुर था, वो अपने खानदान से जुड़े रहने वाले लोग थे। ये हमारे जमाने में की तरह मामला नहीं था कि अगर किसी बच्चे से पूछ लो तो उसको अपने दादा के भी नाम बहुत सारे बच्चों को नहीं पता होते, और परदादा और उनके दादा का तो शायद बड़े लोगों को भी नहीं पता होगा, लेकिन अरब के लोगों, क्योंकि वो खानदान का निजाम था तो उसमें अपने आबा व अजदाद से जुड़ करके रहना, उनपे बहुत फख्र करना, उनकी अजमतों का बयान करते रहना, वो उनके खून में रचा बसा हुआ था। ऐसे ही नहीं, पूरा इल्मुल अंसाब एक पूरा वहां पे साइंस थी नसब याद करने की, कई कई नसब उनको जो है ना वो अपने पुराने याद रहते थे कि हम मतलब 20-20 50-50 नस्लों तक के उनको नाम याद होते थे। तो अपने बाप दादों से बहुत जुड़े हुए लोग थे। ये जो हमारे इंडिविजुअलिज्म का दौर है, इसमें हम शायद वो जो मुशरिकीन मक्का के यहाँ बाप दादों का तसव्वुर था उसको हम नहीं समझ सकते। आज तो आदमी का अपने बाप से ही ताल्लुक नहीं रह गया, वो भी बाप भी जो है वो रिश्तेदार की तरह हो जाता है। तो हम वो जो उनके यहाँ बाप दादों की अजमत थी उसको हम अपने जमाने में देखेंगे तो सही तसव्वुर नहीं कर सकेंगे। उस बाप दादा के जो का जो कॉन्सेप्ट था उसको समझने के लिए हमको उनके जमाने में जाना पड़ेगा, जो कबायली मुआशरा था जहाँ पे मतलब अपने बाप दादों का पर फख्र करते करते इंसान कब्र तक पहुंच जाता था। वो अल्हाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर का है ना, कि तुमको तकासुर ने जो है वो इतना गाफिल किया हुआ है कि तुम कब्रों तक पहुंच जाते हो। तो बाज लोगों ने उसकी तफसीर ये भी बयान की कि लोग ना आपस में एक दूसरे पे फख्र करने में इतना कि वो अपने बाप दादा की कब्रों पे भी फख्र करने लगते थे कि हमारे बाप की कब्र तो ऐसे है, हमारे दादा की कब्र तो ऐसी है। तो वो जो तसव्वुर था ना, वो अपने बाप दादों पे फख्र करने का और उनसे जुड़े रहने का, तो कहा जा रहा है कि तुम्हारे बाप दादा तुम्हारी नजर में बहुत अजीम है, तुम्हारे बाप दादों का खालिक भी अजीम है, तुम्हारे बाप दादों का खालिक भी अल्लाह है। तो खालिक बड़ा या मखलूक बड़ी, तुम्हारे बाप दादा मखलूक है, अल्लाह उनका खालिक है। तो वल्लदीन मिन क़ब्लिकुम कह करके असल में जो तकलीदी जहन था अपने बाप दादों का पीछा नहीं छोड़ना है, उनका दामन नहीं छोड़ना, उनका दीन नहीं छोड़ना, उस पर ज़र्ब लगाई जा रही है। लअल्लकुम तत्तकून, शायद कि तुम तक्वा वाले हो जाओ। अब ये लअल्लकुम तत्तकून जो है इसके दो माना उलमा ने बयान किए। पहला माना यह है कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये तत्तकून का ताल्लुक उबुदू से है, यानी अल्लाह की इबादत करो, इस इबादत की वजह से शायद तुम तकवे वाले हो जाओ। एक माना तो ये कि अल्लाह की इबादत करो, इस इबादत की वजह से शायद तुम्हारे अंदर तकवा पैदा हो जाए। और दूसरा माना यह बयान किया गया है कि खलककुम लअल्लकुम तत्तकून, अल्लाह ताला ने तुमको पैदा किया है ताकि तुम तकवा इख्तियार करो। दोनों माना बयान किए, यानी अल्लाह ताला की इबादत करो,
ताकि तुम तकवे वाले हो जाओ, या अल्लाह ने पैदा किया तुमको ताकि तुम तकवे वाले हो जाओ। ये जो दूसरा माना है ये ज्यादा सही लगता है, ज्यादा राजे लगता है कि अल्लाह ने तुमको पैदा किया है ताकि तुम तकवे वाले हो जाओ, क्योंकि इबादत का तो माना ही होता है तकवा। इबादत का, तकवा का माना हमने क्या बताया था आपको, हर वो चीज जिसका अल्लाह ने हुक्म दिया है वो करना और जिससे रोका उससे रुक जाना, ये तकवा है। तो इबादत और तकवा तो एक दूसरे के हम माना है, तो ये कैसे हो सकता है कि इबादत करो ताकि तुम तकवे वाले हो जाओ, ये माना ज्यादा वाजे नहीं है। ये माना ज्यादा राजे समझ में आते हैं कि अल्लाह ने तुमको पैदा ही किया है ताकि तुम तकवे वाले बनो, तुमको तकवा वाला बनाने, तुम्हारी पैदाइश का मकसद क्या है, तकवा, कि तुम मुत्तकी बन जाओ। जो मुत्तकी बनेगा गोया कि वो अपनी पैदाइश के मकसद को पूरा कर रहा है। गरचे बहुत सारे लोग यही कहते हैं कि अल्लाह ताला की इबादत करो ताकि तुम तकवे वाले बन जाओ। कहा जाता है कि जो है बंदा अल्लाह की जितनी इबादत करता है उतना ही उसके दिल के अंदर तकवा पैदा होता है। या बाज लोगों ने कहा कि अल्लाह की इबादत करो ताकि उसके जरिए से तुम जहन्नम से बच सको, क्योंकि तकवा में बचने के माना पाए जाते हैं। तो ये बहुत सारी तफसीलात तफसीर की गई है, लेकिन बहुत जो दिल से करीब बात मालूम होती है वो यही कि अल्लाह ने तुमको पैदा किया है ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ। तो इस आयत के अंदर तकवे को इंसान की तखलीक का मकसद बनाया गया है, बताया गया है कि इंसान पैदा ही किया गया है ताकि वो तकवे वाली जिंदगी गुजारे। तो जो मुत्तकी लोग हैं वो गोया कि अपनी तखलीक का मकसद पूरा कर रहे हैं, जिस मकसद के तहत उनको पैदा किया था वो मकसद वो पूरा कर रहे हैं। तो फरमाया या अय्युहन नास, ए लोगो, उबुदु रब्बकुम, अपने रब की इबादत करो, अल्लज़ी खलक़कुम, जिसने तुमको पैदा किया, वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, और तुमसे पहले के लोगों को पैदा किया, लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम मुत्तकी हो जाओ, शायद कि तुम मुत्तकी हो जाओ, शायद तुम्हारे अंदर तकवा पैदा हो जाए। आज का दर्स हम लोग यहीं पे खत्म करते हैं।